प्राणायाम गले के लिए, कराटे के लिए, खांसी, थायराइड, पैराथायराइड से लेकर हार्ट के तमाम बीमारी को हम दूर करेंगे। उज्जयी प्राणायाम गले को अंदर की ओर खींचते हुए दर्शन की आवाज़ करेंगे। आवाज़ हमारे किसी की मिले या नहीं मिले उसे हमें लेना देना नहीं है। यहाँ पर गड्ढा पड़े और दर्शन हो, इतना हमारा प्रयास। एक बार में 11 बार स्टार्ट।